आज इस वीडियो में हम एक ऐसी औषधि के बारे में बताएंगे जिस औषधि से आप अपने रोग का निवारण अपने घर पर ही कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको सर्दी जुकाम बना रहता है या कफ ज्वर रहता है, कफ ज्वर यानी जुकाम और बुखार दोनों रहते हैं, या आपको सूखी खांसी आती है या अंदर गले में कुछ फंसा फंसा रहता है, फेफड़ों में आपके पुराना बलगम जमा हुआ है जिसके वजह से आपके सिर दर्द रहता है, खांसी सूखी आती रहती है, पेट साफ नहीं होता है, ये सब दिक्कतें हैं। आप दवा खाते हैं, थोड़ा आराम हो जाता है, जब दवा का असर खत्म हो जाता है फिर खांसी आने लगती है। अगर ऐसी दिक्कतें हैं, पुराना कफ ज्वर है, पुराना बलगम आपके फेफड़ों में जमा हुआ है जिसके वजह से आपको सर्दी जुकाम बना रहता है, तो पुराने खांसी रोग को ठीक करने के लिए आपको एक ऐसा हम जंगली पेड़ के बारे में बताएंगे जो पेड़ हर जगह लगभग पाया जाता है। लेकिन आपको ध्यान रखें कि जब तक इस दवा का प्रयोग करें तब तक आपको केला नहीं खाना है, दही नहीं खाना है, लौकी नहीं खाना है, उड़द दाल नहीं खाना है, नींबू नहीं खाना है, अचार नहीं खाना है, यानी ठंडी खट्टी चीज़ों से और ठंडी चीज़ों से परहेज रखना है। फ्रिज में रखा हुआ कोई चीज़ आपको नहीं खाना है। अगर परहेज नहीं करेंगे तो आपको फ़ायदा कहाँ से हो पाएगा? कभी नहीं हो पाएगा। आप इस डॉक्टर के यहाँ तो कल उस डॉक्टर के यहाँ इधर उधर चक्कर लगाते रहेंगे, बाद में कहोगे शर्मा जी ने ऐसा नुस्खा बताया, काम नहीं किया। हमारी भी मेहनत बेकार होगी और आपका फार्मूला जब बनाने का तरीका गलत रहेगा तो आपका भी नुकसान होगा। इसलिए सबसे पहली बात तो आपको परहेज करना होगा। अगर खांसी आती है, ठीक नहीं होती है, तो आपको बहेड़ा की छाल लेना है। बहेड़ा का पेड़ हर जगह लगभग मिल जाता है। बहेड़ा की छाल ले लीजिए, शाम को 1 अंगुल छाल ले लो, खाना खाने के बाद अपने मुंह के अंदर रख लो, धीरे धीरे उसका रस चूस करके ले जाओ। बस उसका जो छिकला बचे उसको थूक दीजिए। शाम को यही प्रक्रिया करना है, सुबह करना है, अगर समय मिले तो दोपहर में भी कर सकते हैं। गुटखा खाने वाले लोग सारा दिन गुटखा खाते रहते हैं तो आपको 2-4-5 मिनट में कोई दिक्कत हमारे हिसाब से नहीं है। इस दवा का प्रयोग करें, आपकी सूखी खांसी कफ ज्वर सही हो जाएगा। अगर आपका पेट साफ नहीं होता है, पाचन क्रिया सही नहीं रहती है, वो भी एकदम सही हो जाएगी। दोस्तों, बस इतना ही छोटा सा फार्मूला बताने के लिए यह हम वीडियो बनाए थे और इसको सही से देखिए। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो उस वीडियो को रिपीट करके फिर से देख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जल्दबाजी मत किया करो। अगर फार्मूला पूरा समझोगे नहीं, वीडियो सही से देखोगे नहीं, उल्टा सीधा बनाओगे, फिर फायदा नहीं होगा। इसलिए दोस्तों, बस आज इतना ही बताने के लिए यह वीडियो बनाए हैं। अगले दिन नए नुस्खे के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।